दोस्तों ये जो आप सर्किट देख रहे हैं ये टिकिंग साउंड सर्किट है। इसे बनाने में ज़्यादा कंपोनेंट नहीं लगा है, ये बिल्कुल इजी है। तो चलिए देखते हैं कि ये किस प्रकार ये काम करता है। तो चलिए 9 वोल्ट बैटरी को कनेक्ट करते हैं और देखते हैं कि किस तरह से इसमें से आवाज़ निकलती है। यह है टिकिंग साउंड सर्किट डायग्राम और ये एक 9 वोल्ट बैटरी है। इसके नेगेटिव सिरे पर 1 नंबर पिन को कनेक्ट कर दिया है और बजर के नेगेटिव सिरे पर कनेक्ट कर दिया है और 4 नंबर 8 नंबर पिन को 9 वोल्ट बैटरी के पॉजिटिव सिरे में कनेक्ट कर दी है और 2 नंबर पिन और 6 नंबर पिन को एक 10 UF कैपेसिटर के साथ 9 वोल्ट बैटरी के नेगेटिव सिरे पर कनेक्ट कर दिया है और 47 के एक रजिस्टर लगाकर 2 नंबर पिन से 3 नंबर पिन पर कनेक्ट कर दिया है और 10 UF के एक कैपेसिटर से 3 नंबर पिन से बजर के पॉजिटिव सिरा पर कनेक्ट कर दी है। तो ये रहा सर्किट डायग्राम।